हेलो एवरीवन, दिस इज़ योर शेयर। सो आज हमारे पास है ये रेनॉल्ट डस्टर कार जिसमें सस्पेंशन का नॉइज़ है। तो ये गाड़ी जैसे हम आगे पीछे करें तो इसमें कट कट ऐसा आवाज़ आ रहा है। तो ये फ्रंट के दोनों शॉक एब्जॉर्बर काफ़ी ख़राब कंडीशन में थे। इसका पूरा किट कट चुका था एंड इसमें हेवी लीकेज था। दोनों शॉक एब्जॉर्बर की सेम कंडीशन थी, तो हमने इसकी रिफिल चेंज किए एंड नए माउंटिंग लगा लिए। अभी बात करेंगे लोअर आर्म असेंबली की। तो ये लोअर आर्म जो है, इसका जो बॉल जॉइंट है इसमें काफ़ी प्ले है, आप देख सकते हो। एंड यहाँ से इसका आवाज़ भी आ रहा था। मैं आपको इसका नॉइज़ बताता हूँ। ये ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। ये नया लोअर आर्म फ्रीली ज़्यादा मूव नहीं कर रहा, ये ऐसे होना चाहिए। ये पुराना लिंक रॉड, ये काफ़ी प्ले है इसमें। ये न्यू लिंक रॉड, ऐसे भी आवाज़ आ रहा था, इसमें भी प्ले था, तो ये भी हम रिप्लेस करेंगे। एंड लास्टली ये है स्टीयरिंग का बॉल जॉइंट। ये पुराने का प्ले आप देखिए, काफ़ी ज़्यादा प्ले है, तो ये मूव नहीं हो पा रहा। तो ये सारे पार्ट्स हम रिप्लेस करने वाले हैं। इससे हमारा जो सस्पेंशन का नॉइज़ है वो पूरा बंद हो जाएगा।